चार मिनट चले, चार एक मिनट चलेंगे, बोलो आप बोलो बोलो जी बोलो 1000 रुपये 1100 1200 रुपये 1300 रुपये 1400 रुपये 1500 रुपये 1500 रुपये 1500 रुपये राजा 1600 रुपये 1600 रुपये 1600 रुपये 1600 राजा करो कितने अच्छा बोलो जी बोलो 1 2 3 4 5 रुको आयो दो छोड़ो ये तीन बोलो दो तेरे तीन है एक मिनट रहेगा एकदम करते बोलो आप बोलो 1000 रुपये 1000 रुपये 1100 रुपये 1200 रुपये 12 1300 रुपये 13 1400 रुपये 1400 रुपये 1500 रुपये 1500 1600 रुपये 1600 रुपये 1600 1700 रुपये 1700 रुपये 1700 रुपये 1800 रुपये 1800 रुपये आगे तो बोलो ये वो एक ही मजे वो लगाए नहीं वो ऐसा ये नहीं मेरे तो बोलो चलो आगे चलो आइए तो बोलो एशियल कैप्सूल है कैप्सूल बोलो क्या करो बोलो 1500 रुपये 1600 रुपये 1600 रुपये 1600 रुपये बड़े भाई दोनों 1600 रुपये 1600 रुपये 1700 रुपये 1700 1800 रुपये 1800 रुपये 1800 यानोर संतोष 1800 रुपये 1800 रुपये बोले 1800 रुपये जाने के बाद 1800 रुपये 1800 रुपये पे करो ये शिरकत आइए तो बोलो हाँ बोलो जी बोलो 1000 रुपये 1100 रुपये 1200 1300 1400 1500 1600 रुपये 1600 ये 1600 रुपये 1600 रुपये 1700 रुपये ये करेगा 1700 रुपये 1800 रुपये 1800 रुपये 1800 चलो रुपये 1000 रुपये 1200 रुपये 1200 रुपये 1200 रुपये 1200 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1 करो एक मिनट करो आइए तीन बोलो 1200 रुपये 1200 रुपये 1200 बोला देखो एक बार देखे 200 रुपये 200 रुपये 200 रुपये 200 250 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 350 रुपये 350 रुपये 400 रुपये 400 रुपये 400 रुपये